क्यों आते हैं खर्राटे और क्या इनका इलाज कराने की ज़रूरत है? क्या खर्राटे लेना एक आम समस्या है? खर्राटे लेने की आदत से छुटकारा मिल सकता है? स्लीप एपनिया या सोते समय सांस लेने में दिक्कत या शॉर्ट ब्रीथनेस है। अगर कोई जोर जोर से खर्राटे लेता है तो क्या उसे स्लीप एपनिया है? क्या पुरुष महिलाएं से ज़्यादा खर्राटे लेते हैं? पुरुष अधिक खर्राटे क्यों लेते हैं? क्या खर्राटे लेना जानलेवा हो सकता है? आज मैं इसी सब टॉपिक पे चर्चा करूंगी गाइज, तो बने रहिए मेरे वीडियो में मेरे साथ अंत तक। खर्राटे का इलाज अगर नहीं कराया जाए तो चयापचय, मधुमेह, बीपी, अस्थमा जैसी बीमारी हो सकती है। ऐसी स्थिति में हृदय असामान्य लय से धड़कता है। तो आइए गाइज, और मैं इस टॉपिक पे आगे चर्चा करती हूँ। जहाँ तक खर्राटे का सवाल है, यह एक कॉमन प्रॉब्लम है। कॉमन से मेरा मतलब है कि लगभग हर आदमी थोड़ा बहुत खर्राटे लेते हैं, जिन्हें कॉमन माना गया है बिना किसी प्रॉब्लम के। लेकिन ये जो खर्राटे हैं कभी कभी प्रॉब्लम क्रिएट करने वाले हो जाते हैं। ये वास्तव में बीमारी का संकेत देते हैं और इन्हें सामान्य नहीं माना जाता है। और जो इस तरह के खर्राटे जो सामान्य नहीं माने जाते हैं उसे स्लीप एपनिया कहते हैं। तो हम स्लीप एपनिया यानी लंबे होने वाले खर्राटे के बारे में बात करेंगे। जहाँ तक स्लीप एपनिया की बात है, जो बड़े खर्राटे आते हैं या फिर जो सांस रुक जाती है खर्राटे के दौरान, इसे कहते हैं हम लोग स्लीप एपनिया। ऐसा नहीं है कि ये अनकॉमन प्रॉब्लम है। ऐसे करोड़ों लोग हैं जो स्लीप एपनिया या इस तरीके के खर्राटे से परेशान हैं। आपके परिवार वाले ऐसा मानते हैं कि ये नॉर्मल है। आपके बीबी हो गए या फिर आपके हस्बैंड हो गए, ये मान लेते हैं कि ये कॉमन है। लेकिन साइंस ऐसा मानती है कि आपको ऑब्स्ट्रक्टल स्लीप एपनिया है, जो आपको खर्राटे बहुत ज़्यादा आते हैं और सांस बीच में रुक जाते हैं। अगर इस किस्म के खर्राटे आपको आते हैं तो साइंस ऐसा मानती है कि ये बहुत सारे बीमारियों का न्योता है, इनविटेशन कार्ड है। इसीलिए इसको कहीं से भी नज़रअंदाज ना करने की सलाह दी जाती है गाइज। अगर स्लीप एपनिया की बात करें तो ये क्रॉनिक ब्रीदिंग डिसऑर्डर हो सकते हैं। यह हैं वास्तव में जब नींद के दौरान आपकी सांस रुक जाती है तो बीच बीच में आपकी सांस बंद हो जाती है, ये ब्रीदिंग स्टॉप होती है। क्यों स्टॉप होती है? इसीलिए जहाँ से आप सांस लेते हैं, अपर एयरवे, गर्दन का जो एरिया है, जो पास्ट्रियल ब्लॉक होता है या कंप्लीट ब्लॉक होता है, ये जो रास्ता है ये क्लप्स हो जाती है और इसकी ब्रीदिंग बंद हो जाती है। इसके चलते सोते सोते लगेगा कि आपकी ब्रीदिंग पूरी तरह से बंद हो गई है। ये वास्तव में ऑब्स्ट्रक्टल स्लीप एपनिया कहलाता है। ये प्रॉब्लम टंग को फॉल हो जाने के कारण या सॉफ्ट प्लेट के फॉल हो जाने के कारण भी होती है। और ये रास्ता है जो नैरो होती है और जो ऑक्सीजन जितना जाना चाहिए वो वहाँ नहीं पहुँच पाता है, जिसके कारण ब्रीदिंग बंद हो जाती है और सडनली आपकी नींद खुल जाती है। इस ब्रीदिंग को रिज्यूम करने के लिए ये प्रॉब्लम को रिज्यूम करने के लिए कब मेरा नींद जो है खुल जाती है। ये प्रॉब्लम गले से ही हो ये ज़रूरी नहीं है। कभी कभी ब्रेन में भी कुछ प्रॉब्लम होने के कारण ये सब प्रॉब्लम क्रिएट होते हैं। जो हमारा ब्रेन है, इसका
अलग अलग पार्ट होता है। इसमें एक पार्ट है जिसे हम ब्रेन स्टेम कहते हैं। ये सिग्नल देता है वास्तव में ब्रीदिंग को चलाने के लिए। ये जो सिग्नल है किसी भी कारण से डिप्रेस होते हैं और ऑक्सीजन प्रॉपर नहीं पहुंच पाते हैं। तो इस तरह के प्रॉब्लम हो जाते हैं और एक दो बार होने से इसे हम स्लीप एपनिया नहीं कह सकते हैं। अगर ये प्रॉब्लम आपको बार बार रिपीट हो, बार बार मतलब लगे कि नहीं एक बार से ये 100 बार हो रहा है, मतलब 20 बार हो रहा है, 25 बार हो रहा है, सांस रुकने वाली समस्या और नींद खुलने वाली समस्या, तो उसे हम बीमारी की श्रेणी में रख सकते हैं। खर्राटे क्यों आते हैं? अधिक वजन का होना, पीठ के बल सोना, मुंह खोलकर सोना, धूम्रपान या शराब का सेवन करना, बंद नाक। क्या पुरुष महिलाएं से ज़्यादा खर्राटे लेते हैं? हाँ, 100 में से 70% पुरुष खर्राटे लेते हैं और 30% महिलाएं खर्राटे लेती हैं। पुरुष अधिक खर्राटे क्यों लेते हैं? पुरुष के वायुमार्ग के रचना में नरम ऊतक के बढ़ते अनुपात और गर्दन पर वसा के अधिक जमा होने के कारण लेते हैं। अगर आपको ज़्यादा खर्राटे आते हैं, 10 से 100 बार के बीच में आते हैं, रात भर में आपके सोते सोते सांसें रुकती है, बार बार नींद खुलती है, तो एक बार आप अपने डॉक्टर से सलाह जरूर लें। इसका मैं घरेलू उपाय आपको बता देती हूँ गाइज। रात में सोने से पहले शुद्ध गाय का घी जो घर पे बना हो या शुद्ध सरसों का तेल जो घर से सरसों को मिल में भेज के बनवाते हैं, वो सरसों का तेल आप रोजाना नाक में 2-2 बूंद डालें। इससे आपको खर्राटे में रिलीफ मिलेंगे। आपके वायुमार्ग जो हैं वो चिपकेंगे नहीं। अगर चिपकेंगे नहीं तो अचानक से सांस तेज से आएगी नहीं और वो खर खर की आवाज़ नहीं करेंगी। अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो गाइस तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर लगे कि नहीं ये वीडियो किसी को काम आए तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिएगा। आज के वीडियो में बस इतना ही गाइस, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।